पिंटू, दादी नींद नहीं आ रही है, टीवी देख लूं क्या? दादी, मुझसे बातें कर ले। पिंटू, दादी क्या हम हमेशा 6 ही रहेंगे? आप, मम्मी, पापा, दीदी, मैं और मेरी बिल्ली। दादी, नहीं बेटा, आपके लिए कल डॉगी भी आ रहा है तो 7 हो जाएंगे। पिंटू, दादी डॉगी तो बिल्ली को खा जाएगा तो फिर 6 हो जाएंगे। दादी, बेटा आपकी शादी हो जाएगी तो फिर 7 हो जाएंगे। पिंटू, फिर बहन शादी करके चली जाएगी तो फिर 6 हो जाएंगे। दादी, फिर तुम्हारा बेटा हो जाएगा तो फिर 7 हो जाएंगे। पिंटू, तब तक आप मर जाओगी, वापस से 6 हो जाएंगे। दादी, कुत्ते जा टीवी ही देख ले।